So the prelims 2024 has been concluded. Here in front of us is a set A of GS paper, and now we will going to discuss the whole question paper and the probable answers of these questions. So starting with the first question, which has begun from the geography. ये first question जो geography से आई है, बहुत ही straightforward statement दिया गया है यहाँ पे. Statement ये है कि the atmosphere is heated more by the incoming solar radiation than by terrestrial radiation. हम जानते हैं what we have studied in geography is that most of the radiations that is coming from the solar side is being reflected back by the atmosphere, on the upper portion of the atmosphere. Now what we get as heat, whatever is being heated, the atmosphere is heated, is most by this terrestrial radiations. So they have flipped this statement. इनको बस बदल दिया गया है, इनकमिंग को यहां होना चाहिए था और टेरेस्ट्रियल को ऊपर होना चाहिए था, तो ये स्टेटमेंट खुद में गलत हो गया. सेकेंड स्टेटमेंट पे अगर हम आए तो कार्बन डाइऑक्साइड एंड अदर ग्रीन हाउस गैसेस इन द एटमॉस्फेयर आर गुड एब्जॉर्बर्स ऑफ लॉन्ग वेव रेडिएशन. लॉन्ग वेव वही है जो कि सरफेस पे आती है शॉर्ट वेव, और जो वापस जाती है दे बिकम लॉन्ग वेव, और इसी को जो है ग्रीन हाउस गैसेज जैसे कार्बन डाइऑक्साइड मोस्टली जिसकी हम बात करते हैं, they trap these long wave radiation, and because of this there is warming of this atmosphere. So this statement is correct, this is wrong. So we will get to this statement is incorrect, but statement 2 is correct. Then moving on to the next question. Consider the following statements. Statement 1, thickness of the atmosphere at the equator is much greater as compared to the poles. यहाँ पर simply ये कह रही है कि जो equator पे जो thickness होती है atmosphere की वो ज्यादा होती है as compared to poles, जो कि सही है. इसका reason ये है, इक्वेटर जो है इस पे सोलर रेडिएशन ज्यादा मिलते हैं एज कम्पेयर टू पोल्स, ये हमने ज्योग्राफी में पढ़ा है, और इसके वजह से यहाँ पे जो कन्वेक्शन साइकिल जो कन्वेक्शन होता है वो ज्यादा होता है एज कम्पेयर टू पोल्स, इसके वजह से जो थिकनेस होता है एटमोसफेयर का वो कुछ इस तरह से हमको मिलता है. इस कन्वेक्शन की वजह से यहाँ पे जो थिकनेस है वो अराउंड 30 किलोमीटर होता है और यहाँ पे एज लो एज 8 किलोमीटर का होता है. ये फर्स्ट स्टेटमेंट जो है थिकनेस ऑफ द एटमॉस्फेयर ट्रोपोस्फेयर एट द इक्वेटर इज मच ग्रेटर एज कंपेयर टू पोल्स, ये स्टेटमेंट सही है. सेकंड स्टेटमेंट क्या कहती है, एट द इक्वेटर हीट इज ट्रांसपोर्टेड टू ग्रेटर हाइट्स बाय स्ट्रॉन्ग कन्वेक्शन करंट. जस्ट लाइक आई सेड कि जो कन्वेक्शन होती है यहाँ पे वो ज्यादा होती है, इसके वजह से जो एयर है और जो वार्म पार्सल ऑफ एयर है वो ज्यादा ऊपर तक जाती है, राइजिंग ज्यादा होते हैं एज कम्पेयर टू पोल्स, तो ये स्टेटमेंट भी सही है और ये स्टेटमेंट इटसेल्फ फर्स्ट स्टेटमेंट को सपोर्ट करती है. Option A is the right answer. Both statement 1 and statement 2 are correct, and statement 2 is a correct explanation of statement 1. Next question we move karte hain. Question number 3. Consider the following. Pyroclastic debris, ash and dust, nitrogen compounds, sulfur and sulfur compounds. How many of these above are products of volcanic eruption? So we know that whenever there is a volcanic eruption, उसमें बहुत सारे materials बाहर निकलती है, इसमें से कि first है as statement pyroclastic debris. What is pyroclastic debris? This is nothing but fragments. जब volcanic eruption होती है तो इससे जो fragments निकलते हैं बहुत सारी, इन fragments को हम बोलते हैं pyroclastic debris. Ash and dust it is found, nitrogen compounds is found, and sulfur compounds is also found. So probably all these are found, so answer will be 4, C, all 4. Then moving to the next question. Which of the following is a correct inferences from its isothermal maps in the month of January? Well, we have all studied what are isotherms. Line joining
आइसोथर्म्स के बारे में हम सबने पढ़ा है कि लाइन जॉइनिंग द सेम टाइप ऑफ टेम्परेचर ऑन ए मैप व्हेन दे आर कनेक्टेड इट रिफर्स टू एन आइसोथर्म. सो क्वेश्चन इज इन द मंथ ऑफ जनवरी द आइसोथर्मल मैप how it's the isothermal map कैसा होता है एग्जैक्टली वो. तो उसके बारे में जो फर्स्ट स्टेटमेंट कहती है द आइसोथर्म डेविएट्स टू द नॉर्थ ओवर द ओशन. दिस इज ये कैच वर्ड्स है यहाँ पे ओवर द ओशंस एंड टू द साउथ ओवर द कंटिनेंट. सो अगर हम मैप देखेंगे ये जो मैप में जो हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फेयर होता है इस नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में जो डेविएशन होते हैं वो मोर होते हैं टुवर्ड्स ओशंस. मतलब ओशंस के ऊपर जो आइसोथर्म्स बनते हैं उनमें जो गैप होता है वो ज्यादा होता है ठीक है, और जो ओवर द कॉन्टिनेंट बनता है वो काफी कम होता है. तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट. इसका रीजन एक सिंपल सा ये है कि जो ओशंस होते हैं वो एक बहुत ही बड़ा वाटर बॉडी है और इसका जो स्पेसिफिक वाटर का जो स्पेसिफिक हीट होता है एज कम्पेयर टू लैंड वो ज्यादा होता है. ज्यादा हीट चाहिए होता है हमको गर्म होने के लिए. इन मंथ ऑफ जनवरी हमारे पास टेम्परेचर इन नॉर्दर्न हेमिस्फीयर वैसे भी कम होता है सोलर इंसुलेशन कम होने की वजह से. तो इस वजह से जो ओशन है वो ज्यादा हीट अप नहीं हो पाते हैं, लैंड जो है वो ज्यादा हीट अप हो जाता है. इस वजह से यहाँ पे जो आइसोथर्म्स है उनके बीच में यहाँ पे ज्यादा होता है और इधर में कम हो जाता है. ये फर्स्ट स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है. सेकेंड स्टेटमेंट क्या होता है द प्रेजेंस ऑफ कोल्ड ओशन करेंट्स गल्फ स्ट्रीम्स एंड नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट मेक द नॉर्थ अटलांटिक ओशन कोल्डर एंड द आइसोथर्म्स बेंड टुवर्ड्स द नॉर्थ. पर इसमें जो वर्ड समझने वाली ये है कि नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट मेक्स द नॉर्थ अटलांटिक ओशन कोल्डर. ये इटसेल्फ एक वार्म ओशन करंट है. तो हाउ कैन इट मेक द नॉर्थ अटलांटिक ओशन कोल्डर. तो ये स्टेटमेंट यहां से खुद गलत हो जाता है, इसलिए इसका आंसर होना चाहिए ए. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. तो ये क्वेश्चन जो है एग्जाम में बहुत डिफिकल्ट हो सकता है आंसर करना, बट अगर हमको ये पता है कि घाना ये बहुत ही ज्योग्राफी में सिंपल सा टर्म कंट्री है घाना, जो कि काफी फेमस है कोकोआ प्रोड्यूसिंग के लिए. तो इस पूरे ऑप्शंस में घाना एक बहुत लाइकली ऑप्शन है और इसके साथ कोई भी एवरी अगर आपको नहीं भी पता है तो ऑटोमेटिकली आप इसको आंसर मार्क कर देंगे. इसका आंसर है सी. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन. With reference to the Himalayan rivers joining the Ganga downstream of Prayagraj from west to east, which of the following sequence is correct? West to east सजाना है हमको, tributaries है गंगा की, तो simply हमको पता है ये चारों हमने पढ़ा है. हमको पता है कि कोसी सबसे last में आती है गंडक से पहले. अगर आपको ये पता है तो आप automatically इन दोनों को cancel out कर देंगे. बचता है घाघर और गोमती. तो अगर आपने अच्छा से पढ़ा होगा तो आपको पता है कि पहले जो है वो गोमती आती है उसके बाद फिर घाघरा आती है. तो इसका सिंपल आंसर है बी. नेक्स्ट क्वेश्चन. कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. स्टेटमेंट वन रेनफॉल इज वन ऑफ द रीजंस फॉर वेदरिंग ऑफ रॉक्स. वेदरिंग हमने पढ़ा है किस टाइप के होते हैं, केमिकल होते हैं वेदरिंग, उसके बाद और भी डिफरेंट टाइप्स के वेदरिंग होते हैं. तो इसमें जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो एक नॉर्मल सा स्टेटमेंट है जो हम सबको पता है. अब इसको सपोर्ट करने के लिए स्टेटमेंट टू और स्टेटमेंट थ्री दी गई है. रेन वाटर कंटेन्स कार्बन डाइऑक्साइड इन सॉल्यूशन. सो ये स्टेटमेंट काफी हद तक सही है क्योंकि अ स्मॉल पोर्शन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड इज प्रेजेंट इन रेन वाटर. सो ये स्टेटमेंट भी सही है. और रेन वाटर कंटेन्स एटमोस्फेरिक ऑक्सीजन, ये तो ऑब्वियस बात है, रेन वाटर में एटमोस्फेरिक ऑक्सीजन होता ही है. इस कार्बन डाइऑक्साइड के होने की वजह से भी हमको H2CO3 जो कि कार्बोनिक एसिड है वो भी मिलता है और जो कि एक फैक्टर बन जाता है वेदरिंग का.
ठीक है, तो ये स्टेटमेंट भी सपोर्टिव है और ये स्टेटमेंट भी सपोर्टिव है, इसलिए क्योंकि ऑक्सीजन के होने से ऑक्सीडेशन होता है जो कि एक कारण है वेदरिंग का। सो ये दोनों कारण होने की वजह से हमारा मोस्ट प्रोबेबल आंसर इसमें बन जाता है ए। Both the statements 2 and 3 are correct and both of them explain statement 1. Okay. Next. Moving on to the next question. Consider the following countries. Finland, Germany, Norway, Russia. How many of the above countries have a border with North Sea? So, ab ye North Sea kyu aa raha hai exam mein? Simple hai. Humne bahut time se dekha hai. Russia Ukraine war chal rahi hai. उसके बाद बहुत सारी एक्टिविटीज हो रही है इस रीजन में। हमने देखा कि जो नॉर्थ स्ट्रीम था कुछ लास्ट टू लास्ट ईयर उस पाइपलाइन में बहुत डैमेजेस हुए, समथिंग भी बहुत सारे एलिगेशन आए। उसके बाद से फिर यहाँ पे ये ऑब्वियसली एक हॉटबेड है, किस लिए? मिनरल और ऑयल एक्सप्लोरेशन के लिए, ये नॉर्थ सी रीजन। अब क्योंकि हमने देखा है कि रशियंस के ऊपर जो यूरोपियंस है वो अपना रिलायंस कम करना चाहते हैं ऑयल एंड नेचुरल गैस के लिए, तो इस केस में नॉर्थ सी का एक्सप्लोरेशन बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है उनके लिए, यूरोपियन कंट्रीज के लिए। इस वजह से भी नॉर्थ सी एग्जाम में पूछा गया। अब क्वेश्चन है कि कौन से कंट्रीज, हाउ मेनी ऑफ द अबव कंट्रीज हैव अ बॉर्डर विद नॉर्थ सी। सो अगर हमने उस एरिया का ठीक से मैप देखा होगा तो ये जो है ये नॉर्डिक कंट्रीज यहाँ पे आ जाती है, ये जो है ये नॉर्वे हो जाता है, यहाँ पे जर्मनी है, ठीक है, रशिया, रशियन फेडरेशन जो है वो इस साइड पे आता है। तो अगर हम यहाँ से चूक आउट करेंगे तो नॉर्वे जो है वो नॉर्थ सी को बॉर्डर करती है, रशिया जो है वो नहीं करती है, जर्मनी जो कि हमारे मैप के अकॉर्डिंग इस पोर्शन पे पड़ता है ये भी नॉर्थ सी को फेस करती है और बॉर्डर करती है, और फिनलैंड जो कि कंट्री है इस रीजन में, बट फिनलैंड जो है वो अंदर के साइड की कंट्री है जिसका बॉर्डर नॉर्थ सी के साथ नहीं लगता है। इस वजह से हमारे पास सिर्फ दो कंट्रीज बच जाती है। बहुत सारे लोगों को एग्जाम में ऐसा लग सकता है कि फिनलैंड भी है बट फिनलैंड का बॉर्डर नहीं लगता है नॉर्थ सी के साथ, इसलिए दो ऑप्शन, दो स्टेटमेंट करेक्ट है, तो ओनली टू। क्वेश्चन नंबर 9, अगेन इंडियन ज्योग्राफी, वॉटरफॉल्स, रीजन और रिवर। ये थोड़ा सा नया टाइप का है इस बार, इसलिए क्योंकि इसके पहले बार से जब भी क्वेश्चन पूछे गए हैं तो नॉर्मली दो ही सेक्शन होते थे, इधर वॉटरफॉल और रिवर और रीजन और रिवर और एनी टू ऑफ देम, बट टी इस बार दिया गया सीक्वेंस में, तो नया इनोवेशन यूपीएससी के साइड से। इसमें हमको इतना पता है कि ये जो फॉल है जिसको हम लोग जोग फॉल भी बोलते हैं, ये काफी तो एनसीईआरटी में सभी ने पढ़ा है, वेस्टर्न घाट्स, और इसका जो रिवर है इसको भी हमने पढ़ा है शरावती। तो ये जो रिवर है ये गलत है, अगर हमको ये पता है तो ये ऑब्वियसली पता है कि ये रिवर तो यहाँ नहीं है, तो ये भी कर्नाटका में ही है, ठीक है, और इसका ओरिजिन जो है वो चिकमंगलूर डिस्ट्रिक्ट में होता है, कुदरमुख रीजन, और कुदरमुख भी हमको पता है कि वो फेमस है मिनरल एक्सप्लोरेशंस के लिए, काफी हद तक ये फेमस है। तो ये रिवर जो है इसके साथ गलत अटैच किया गया है, तो ये गलत हो जाती है। कुंद्रु फॉल्स हमको पता है झारखंड में है, छोटा नागपुर प्लेटियू रीजन है, सुवर्णरेखा रिवर इसको फीड करती है, और ये धुआंधर ये भी नर्मदा सही है, इसमें ये दोनों सही है, इसलिए ओनली टू विल आंसर। क्वेश्चन नंबर 10, कंसिडर द फॉलोइंग इंफॉर्मेशन, रीजन दिया है, अगेन तीन ब्लॉक्स, तीन कॉलम्स आ गए हैं, पहले दो होती थी, इस बार यूपीएससी ने थोड़ा इनोवेशन किया है,
रीजन नेम ऑफ द माउंटेन रेंज टाइप ऑफ माउंटेन. अब एग्जाम में चार का नाम दे दिया गया है, तीन तो हमको वैसे ही पता है, इसके बारे में ऑलमोस्ट हमने हर जगह पढ़ा है. ये थोड़ा सा नया है, सेंट्रल एशिया वर्सेस ये साउथ अमेरिका एंड इस, ये हम सब ने पढ़ा है फोर माउंटेन्स. ये स्टेटमेंट करेक्ट है, ये मैचिंग भी सही है. नॉर्थ अमेरिका फोर माउंटेन्स, ये भी सही है. अगर आपने प्लेट टेक्टोनिक्स पढ़ा होगा अच्छे से, उस पोर्शन को कवर किया है, तो उसमें ये बताई गई है कि किस तरीके से जो ओशन कॉन्टिनेंटल जो प्लेट्स आपस में कन्वर्ट करती है, तो ओशन प्लेट ओशनिक प्लेट जो है वो हाई डेंसिटी के होने की वजह से वो सबसाइड कर जाती है कॉन्टिनेंटल प्लेट्स पे, और फिर किस तरीके से वहां पे फोल्ड माउंटेन्स बनते हैं. ठीक है, तो ये जो है ये इसी का एक एक्सटेंशन है, जो वेस्टर्न पार्ट पे हुआ है उसी का एक एक्सटेंशन है यहाँ तक. और एंडीज का भी हमको पता है किस तरीके से प्लेट ओशनिक और कॉन्टिनेंटल प्लेट का कन्वर्जेंस होने की वजह से ये फोल्ड माउंटेन्स बने हैं. एल्प्स यूरोप, ये ब्लॉक माउंटेन नहीं है, ये फोल्ड माउंटेन है. और ये जो है वर्सेस ये एक ब्लॉक माउंटेन है. ज्योग्राफी में हमने पढ़ा है ब्लॉक माउंटेन्स कैसे बनते हैं, जब भी एक टेबल स्ट्रक्चर है इसमें फॉल्ट लाइंस क्रिएट होती है, तो फॉल्ट लाइंस क्रिएट होने की वजह से ये साइड के जो पोर्शंस है ये ओवर द पीरियड ऑफ टाइम सबसाइड कर जाती है और हमको कुछ इस तरीके का स्ट्रक्चर मिलता है. इसको हम लोग हॉर्स भी बोलते हैं और इसको ग्रेवन भी बोलते हैं. दिस वी ऑल हैव स्टडीड इन ज्योग्राफी. सो दिस इज हाउ फोर माउंटेन ब्लॉक माउंटेन्स आर क्रिएटेड. सो यहाँ पे इन दोनों को फ्लिप कर दिया गया था, ये दोनों बिल्कुल सही थी. तो अगर इन दोनों को काट दें तो हमारे पास बस है ओनली टू. सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं. कंसीडर द फॉलोइंग एयरपोर्ट्स, डोनी पोलो एयरपोर्ट, कुशीनगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट, विजयवाड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट. सो ये काफी हद तक करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है. इन द रीसेंट पास्ट व्हिच ऑफ द फॉलोइंग हैव व्हिच ऑफ द अबव हैव बीन कंस्ट्रक्टेड एज ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट्स. सो अगर आपने करंट अफेयर्स फॉलो किया होगा तो आपको पता होगा कि विजयवाड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है ये ग्रीनफील्ड प्रोजेक्ट नहीं है. सो अगर हम इसको कैंसिल कर देते हैं ऑटोमेटिकली ये तीन निकल जाता है और हमारे पास ये बचता है ओनली वन एंड टू. नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं. विद रेफरेंस टू वाटर वेपर व्हिच ऑफ द फॉलोइंग स्टेटमेंट इज नॉट करेक्ट. ये भी एक ज्योग्राफी का क्वेश्चन है. इट इज अ गैस द अमाउंट ऑफ व्हिच डिक्रीजेस विद ऑल्टीट्यूड. सो वी ऑल नो दैट जैसे जैसे हम हायर ऑल्टीट्यूड्स पे जाते हैं तो अमाउंट ऑफ वाटर वेपर जो है उसकी उसका डेंसिटी जो है वो कम जाता है. तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो इंसुलेशन आती है उसके वजह से जो हीटिंग अप ऑफ दी अर्थ सरफेस होता है और फिर जो कन्वेक्शन क्रिएट होते हैं उसमें वाटर वेपर्स बहुत हद तक इवॉल्व होता है और वो जनरली जो है सरफेस के जितने नजदीक हम रहते हैं उतना ज्यादा हमको वो मिलता है. जैसे जैसे हम जाते हैं ऊपर इसका डेंसिटी इसका जो मास है वो हैवी होने की वजह से वाटर वेपर्स ज्यादा ऊपर तक ट्रैवल नहीं कर पाते हैं और वो लोअर ऑल्टीट्यूड्स में ही ज्यादातर सिमट के रह जाती है. इस वजह से हायर ऑल्टीट्यूड्स पे हमको हायर मास होने की वजह से वाटर वेपर्स का उनका प्रेजेंस कम दिखता है. सो फर्स्ट स्टेटमेंट जो है सही है. इट्स परसेंटेज इज मैक्सिमम एट द पोल्स. वेल ये स्टेटमेंट हमको समझना पड़ेगा कि जो इक्वेटर होता है ठीक है वहां पे सोलर इंसुलेशन ज्यादा रिसीव होती है, इस वजह से कन्वेक्टिव साइकल्स वहां पे ज्यादा बनती है और इस वजह से यहाँ पे जो वाटर वेपर्स का प्रेजेंस है वो भी ज्यादा होता है एज कम्पेयर टू पोल्स, क्योंकि वहां पे सोलर इंसुलेशन हमको उतना नहीं मिलता है. सो इस वजह से ये स्टेटमेंट भी ये गलत है.
तो हमारे पास सिर्फ एक स्टेटमेंट बचता है, इसलिए इसका आंसर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कंसीडर द फॉलोइंग डिस्क्रिप्शंस, एनुअल एंड डेली रेंज ऑफ टेम्परेचर्स इज लो, प्रेसिपिटेशन अकर्स थ्रू आउट द ईयर, प्रेसिपिटेशन वेरीज बिटवीन 50 सेंटीमीटर टू 250 सेंटीमीटर। अब ये एक हमने कोपेन्स क्लाइमेट पढ़ा है, उसमें हमने देखा है किस तरीके से कोपेन ने क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशंस किया है, ठीक है, और कुछ कुछ क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशंस का नाम भी स्पेसिफिक दिया गया है। तो ये जो क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन के जो पैरामीटर्स दिए गए हैं, जैसे एनुअल एंड डेली रेंज ऑफ टेम्परेचर्स इज लो, जिसमें जो वेरिएशन है डे और नाइट का, और जो एनुअली जो मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर्स है उनमें जो वेरिएशन है वो काफी कम है, ये पहला पैरामीटर दिया गया। प्रेसिपिटेशन अकर्स थ्रू आउट द ईयर, थ्रू आउट राउंड द ईयर हमको इस जगह पे बारिश देखने को मिलती है, और प्रेसिपिटेशन जो है उसका मैग्नीट्यूड बताया गया 50 से 250 सेंटीमीटर। सो ये जो क्लाइमेट है ये हमको जनरली यहां देखने को मिलता है, मरीन वेस्ट कोस्ट क्लाइमेट, मतलब अगर हम इस तरीके से देखें तो ये जो रीजन है यहां पे हमको इस पोर्शन पे देखने को मिलता है, और अगर हम यूरोप को देखें तो इस पोर्शन में भी हमको ये देखने को मिलता है। सो बी इज द करेक्ट आंसर। इस क्लाइमेट में मोस्टली दो सीजन्स बहुत ज्यादा देखने को मिलती है, जो कि समर और विंटर्स है। ये इस जगह का काफी खास बात है, और यहाँ पे जो हमको वेजिटेशन देखने को मिलेगा वो एवरग्रीन से स्टार्ट होके डेसिडियस तक भी मिल जाती है। तो एवरग्रीन तो यहाँ भी हमको मिलता है, क्योंकि वी नो दैट प्रेसिपिटेशन इज वेरी मच, सो इट विल सपोर्ट एवरग्रीन। मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, With reference to Coriolis force, which of the following statement is not correct? It increases with increase in wind velocity. Well, the first statement says that कि अगर wind velocity बढ़ता है तो Coriolis force भी जो है वो बढ़ जाता है। Well, Coriolis force को अगर हम study करेंगे किए हैं तो उसमें एक पता चलता है कि Coriolis force जो है वो equivalent to हो जाता है F times v, where v is the speed of wind, और ये f जो है वो Coriolis factor होता है। तो जितना wind का जो velocity है वो बढ़ेगा उतना Coriolis force भी बढ़ेगा। So first statement जो है वो correct है। It is maximum at the poles and is absent at the equator. Well, we all know that जैसे जैसे हम इक्वेटर से फार वे जाते हैं Coriolis फोर्स जो है वो बढ़ता है, और इक्वेटर पे ये एकदम से एब्सेंट होता है। तो सेकंड स्टेटमेंट भी सही है, दैट इज इट इज मैक्सिमम एट द पोल्स एंड इट इज ऑलमोस्ट एब्सेंट एट द इक्वेटर। सो द आंसर इज बोथ वंस। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑन June 21 every year which of the following latitude experiences sunlight of more than 12 hours? So June 21, we all know what, why June 21 is famous, because of summer solstice in northern hemisphere, globe ke is part mein jisko hum northern hemisphere bolte hain, yahan pe summer solstice hota hai, aur June 21 इसके लिए फेमस है। इस दिन को पर्टिकुलरली नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में सबसे बड़ा दिन और सबसे छोटा रात होता है, ये हम सबने पढ़ा है ज्योग्राफी में। तो अब क्वेश्चन बस यही पूछ रहा है कि विच ऑफ द फॉलोइंग लैटिट्यूड्स एक्सपीरियंसेस द सनलाइट ऑफ मोर देन 12 आवर्स। सो वी ऑल नो दैट ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न लाइज इन द सदर्न हेमिस्फीयर, तो ये तो ऐसे ही कैंसिल आउट हो गया, तो इससे ये निकल जाता है। इक्वेटर बचता है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न बस कैंसर बचता है, और आर्टिक सर्कल बचता है। सो हमको पता है कि आर्टिक सर्कल जो है वो जोन ऑफ इल्यूमिनेशन में आता है, और
इस पॉइंट पे जो सबसे फार्देस्ट पॉइंट जिसको बोलते हैं, इसको पोल्स बोलते हैं, यहाँ पे पूरा दिन 24 आवर्स जो है वो सनलाइट मिलता है आपको, ठीक है। और जैसे जैसे हम यहाँ से 100 किलोमीटर का जो आर्टिक सर्कल आता है, यहाँ पे नॉट 24 आवर्स बट ऑलमोस्ट 22 आवर्स का हमको सनलाइट मिलता है। तो ये आर्टिक सर्कल जो है मोर देन 12 आवर्स के जोन में आता है। नेक्स्ट जो है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है वो इक्वेटर से भी ऊपर का एरिया है और यहां पे इस जगह पे भी मोर देन 12 आवर्स का जब सनलाइट है वो हमको मिलता है। सो 2 और 4 इज द मोस्ट प्रोबेबल आंसर। इक्वेटर पे हमको भले ही ऑन बहुत इंसुलेशन जरूर रिसीव होता है बट यहाँ पे जो है वो मोर देन 12 आवर्स का सनलाइट नहीं देखने को मिलता है। अगर हमने ज्योग्राफी एनसीईआरटी पढ़ा है तो उसमें ये टेबल बकायदा बना हुआ है लैटिट्यूड वाइज और अमाउंट ऑफ आवर्स जो कि सनलाइट रिसीव करता है ऑन 24th of June। सो वहां से हम देख सकते हैं कि मोस्ट लाइकली आंसर जो है वो है 2 और 4। So moving on to the next question. One of the following regions has the world's largest tropical peatland, which holds about 3 years worth of global carbon emission from fossil fuels, and the possible destruction of which can exert detrimental effect on the global climate. Which one of the following denotes that region? Well, ये काफी हद तक geography का वो ऐसा question है जो जनरली हम पढ़ते तो है बट फिर भी एग्जाम में इसको फिगर आउट कर पाना काफी मुश्किल है। बट इसका आंसर है कॉन्गो बेसिन। कॉन्गो बेसिन और उसके आसपास के जो कंट्रीज है DRC, ये काफी हद तक जो है वो लार्जेस्ट ट्रॉपिकल पीटलैंड्स में है जो कि इतना अमाउंट ऑफ कार्बन होल्ड करते हैं कि अगर उनका इमिशन हो जाए तो वो एक काफी हद तक डिटरमिनेंटल साबित होगा क्लाइमेट के लिए। सो कॉन्गो बेसिन इज द आंसर। लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन। सो ये क्वेश्चन है PFAS के ऊपर। वेल इस क्वेश्चन में ये जो टर्म्स है ये काफी हद तक हमने एनवायरमेंट को पढ़ते वक्त इन दो वर्ड से इनकाउंटर किया है। पर फ्लोरल अल्काइल एंड पॉलीफ्लोरल अल्काइल, ठीक है। तो ये जनरली एक हैजार्डियस माइक्रो सब्सटेंसेस में आती है और जिसका अभी काफी हद तक न्यूज में भी काफी बार बार ये वर्ड्स आया है और प्रीवियस ईयर्स में भी इनका काफी मेंशन है। अगर आपने प्रीवियस ईयर्स भी वाइक्यूज किया होगा तो ये टर्म्स आपको मिलेंगे। सो इसमें जो फर्स्ट स्टेटमेंट कहा जा रहा है, PFAS are found to be widespread in drinking water, food, food packaging materials. So, ये statement काफी हद तक सही है, ये मिलता है, research में ये पाया गया है। PFAS are not easily degradable in the environment. Yes, they are not easily degradable. And third, persistent exposure to PFAS can lead to bioaccumulation in animal bodies. Yes. बायो एक्यूमुलेशन बहुत बड़ा प्रॉब्लम है क्योंकि इनका जो स्ट्रक्चर है वो नैनो लेवल का होता है और नैनो लेवल के सब्सटेंसेस को अगर हम इंटेक करते हैं या कोई भी एनिमल इंटेक करता है और उसको अगर हम फिर इंटेक करते हैं तो ऑब्वियसली वो बायो एक्यूमुलेशन करेगा और हमको इन फ्यूचर इम्पैक्ट करेगा हमारे हेल्थ को, नर्वस सिस्टम को डैमेज कर सकता है, हमारे हमको कैंसर प्रोड्यूस कर सकता है। सो इसका जो है D 1, 2 और 3 इज द मोस्ट लाइकली आंसर। एटीन्थ क्वेश्चन जो कि काफी हद तक एक डिफिकल्ट क्वेश्चन कहा जा सकता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। कंसीडर द फॉलोइंग। कैरबिट बीटल, सेंटीपीड्स, फ्लाइज, डर्माइट्स, वास्प।
parasitoid species are found in how many of the above kind of organisms? Well, those organisms, parasitoids, तो अगर हम पता है तो वो organisms जो कि एक दूसरे organism पे के साथ एक relationship बना के जीते हैं और at the cost of the host organism. For example, this is organism A and this is organism B. So, इसका relation इसके साथ इस तरीके का है कि ये अपने लाइफ को सस्टेन कर रहा है एट द कॉस्ट ऑफ दिस. सो दिस इज व्हाट पैरासिटॉइड्स स्पीशीज मीन. अब हमको पता करना है कि इनमें से जो है वो कौन से इस कैटेगरी में आते हैं. सो वास्प इज वन, टर्माइट्स डजन, सेंटीपीड्स ये नहीं आते हैं, फ्लाइज यस, एंड कैरबिड बीटल्स यस. So the answer is most likely B, only 3. इस टाइप के क्वेश्चंस को अगर जब एग्जाम में डील करते हैं तो ये काफी डिफिकल्ट हो जाता है, क्योंकि एग्जैक्टली बता पाना हर एक, अगर हम दो भी जानते हैं तो भी ये काफी डिफिकल्ट हो जाता है करेक्ट आंसर तक पहुंचना. सो आई गेस अगर इस टाइप के क्वेश्चंस को आप डक कर दें या छोड़ दें तो वो एक वाइज डिसीजन होगा एग्जाम में. नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं. कंसीडर द फॉलोइंग प्लांट्स, ग्राउंडनट, हॉर्स ग्राम, सोयाबीन. हाउ मेनी ऑफ द अबव बिलोंग टू पी फैमिली. सो ये पी फैमिली जो है प्रीवियस ईयर्स में भी काफी बार ये सारे प्लांट्स घूमे हैं. हॉर्स ग्राम हो गया, सोयाबीन हो गया, ग्राउंडनट हो गया, बट जनरली प्रीवियस ईयर्स में हमने ये देखा है कि इनका प्रोडक्शन से सवाल पूछा गया है, कौन से स्टेट्स ज्यादा प्रोड्यूस करते हैं, फिर ये किस, जैसे ये है ये पी है या नहीं है, ये भी एक बार पूछा गया था हॉर्स ग्राम से रिलेटेड. So, इस टाइप के क्वेश्चंस को इस बार इन्होंने थोड़ा सा डिफरेंट कर दिया है, डायरेक्टली पूछ दिया है कौन से जो है पी फैमिली में आती है. तो ये सारे ही पी फैमिली में आती है. ऑल द थ्री, मोस्ट प्रोबेबल आंसर इज ऑल द थ्री. नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं. कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. स्टेटमेंट वन, इंडियन फ्लाइंग फॉक्स इज प्लेस्ड अंडर द वर्मिंग कैटेगरी इन द वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972. Well, अभी रिसेंटली हमने पता है कि काफी हद तक चेंजेस की गई है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में. ठीक है, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हो जाता है जानना. अब इसमें डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ दिया है कि द इंडियन फ्लाइंग फॉक्स इज प्लेस अंडर द वर्मिंग कैटेगरी. तो ये स्टेटमेंट सही है. अगर हम इस एक्ट के लिस्ट को देखेंगे इसमें फ्लाइंग इंडियन फ्लाइंग फॉक्स जो है उसको वर्मिंग कैटेगरी में रखा गया है. सेकंड स्टेटमेंट क्या कहता है, द इंडियन फ्लाइंग फॉक्स फीड्स ऑन द ब्लड ऑफ अदर एनिमल्स. सो ये स्टेटमेंट गलत है, ये उसके फीड नहीं करता है. सो इन दैट केस स्टेटमेंट वन इज करेक्ट, स्टेटमेंट टू इज इनकरेक्ट. सो द करेक्ट आंसर इज सी. Correct and statement 2 is incorrect. Next question. ये काफी हद तक करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है. फ्रॉग हॉपर, पॉन्ड स्केटर्स. तो अगर आपने करंट अफेयर्स को फॉलो किया होगा तो ये जो टर्म्स है ये नवंबर टू दिसंबर के टाइम पे न्यूज में काफी नहीं रहा था, बट न्यूज में ये फ्लैश हुआ था. और ये है इंसेक्ट्स, दे आर इंसेक्ट्स एंड मोस्ट दे वर मोस्टली इन न्यूज इन द मंथ ऑफ नवंबर टू दिसंबर. सो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं. कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स. स्टेटमेंट वन, मेनी च्युइंग गम्स फाउंड इन द मार्केट आर कंसीडर्ड अ सोर्स ऑफ एनवायरमेंटल पोल्यूशन. वेल, अब यूपीएससी का जो दायरा है उसका जो डोमेन है वो ऐसे तो काफी बड़ा था पहले से ही, अब वो च्युइंगम तक भी आ गया है. तो यहाँ पे च्युइंगम से रिलेटेड जो सवाल है वो ये है, पोल्यूशन
Many chewing gums found in the market are considered a source of environmental pollution. Well, we all know that chewing gum जो है वो बनता है gum base से, जो कि statement 2 में लिखा भी है, many chewing gums contains plastic as gum base, क्योंकि ये जो gum base है इसमें polymers होते हैं, plasticizers होते हैं, जो कि खुद में एक एनवायरमेंट को इंपैक्ट करने की टेंडेंसीज और कैपेसिटीज बियर करते हैं. सो स्टेटमेंट 1 इज करेक्ट, मेनी च्युइंग गम्स कंटेन प्लास्टिक एज गम बेस. दिस 2 इज करेक्ट एंड दिस 1 सपोर्ट्स स्टेटमेंट 1. सो हियर ए, स्टेटमेंट ए इज द राइट आंसर. नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन है, क्योंकि इन एनिमल्स को बहुत लोगों ने नहीं सुना होगा जनरली. अगर आपने करंट अफेयर्स अच्छे से फॉलो किया है तो ये वर्ड आपको कहीं ना कहीं तो स्ट्राइक किया होगा एग्जाम में, अदरवाइज हवा भी नहीं लगेगा, ऐसा नाम है. सो कंट्री दिया है और कहां उनका नेचुरल हैबिटेट है वो इंद्री. ये एक प्राइमेट है जिसका जो जगह है ये ब्राजील नहीं है. एक ये बेसिकली मिलता है सेंट्रल एशिया में और यहां पे दिया है इंडोनेशिया. सो ये भी गलत है. बोनोबो जो कि एक प्राइमेट है, ये भी अपने इस हैबिटेट में नहीं मिलता है. इंद्री जो है वो मोस्टली आपको मिलता है मैडागास्कर में, जिसको इन्होंने लिख दिया है ब्राजील. तो ये तीनों जो है वो अपने हैबिटेट में नहीं मिलती है, इसलिए मोस्ट प्रोबेबल आंसर है डी, नन. मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट क्वेश्चन 24. कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट रिगार्डिंग वर्ल्ड टॉयलेट ऑर्गेनाइजेशन. वेल ये भी एक करंट अफेयर्स बेस्ड क्वेश्चन है. वर्ल्ड टॉयलेट डे ऑर्गेनाइज किया जाता है, सो ऑन द लाइंस ऑफ दैट वर्ल्ड टॉयलेट ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पूछ दिया गया है, न्यूज में रहा है. एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है ये, ठीक है, जिसका काम है अवेयरनेस जनरेट करना रिगार्डिंग इम्प्रूविंग द कंडीशंस ऑफ टॉयलेट इंफ्रास्ट्रक्चर और इसके प्रेजेंस को बढ़ाना रूरल एरियाज में भी, स्कूल्स में भी. तो ये वो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन काम करती है. फर्स्ट स्टेटमेंट है इट इज वन ऑफ द एजेंसीज ऑफ यूनाइटेड नेशन. जैसा कि हमने कहा कि एक एनपीओ नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, हमको पता है कि टोटल 15 एजेंसीज हैं यूनाइटेड नेशंस में, जिसमें से कि ये एक ऑर्गेनाइजेशन और एजेंसी नहीं है, एक एनपीओ है जो कि बाहर से काम करती है और यूनाइटेड नेशंस को इसका सपोर्ट है. सो ये स्टेटमेंट गलत है. वर्ल्ड टॉयलेट समिट, वर्ल्ड टॉयलेट डे एंड वर्ल्ड टॉयलेट कॉलेज आर द इनिशिएटिव्स ऑफ दिस ऑर्गेनाइजेशन टू इंस्पायर एक्शंस टू टैकल ग्लोबल सैनिटेशन क्राइसिस. ये बिल्कुल सही है. अगर वर्ल्ड टॉयलेट ऑर्गेनाइजेशन के बारे में आपने पढ़ा है तो आपको पता चलेगा कि वर्ल्ड टॉयलेट कॉलेज इसका एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है. फिर एक रन इनिशिएटिव भी था इनका, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट सही है. फिर ये कहें द मेन फोकस ऑफ इट्स फंक्शन इज टू ग्रांट फंड्स टू द लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज एंड डेवलपिंग कंट्रीज टू अचीव द एंड ऑफ ओपन डेफिकेशन. वेल ये इसका एक कोर ऑब्जेक्टिव नहीं है. ग्रांट करना फंड्स को वो भी टू द लीस्ट डेवलप्ड एंड डेवलपिंग कंट्रीज, ऐसा इसके मैंडेट में कहीं भी नहीं लिखा गया है, इसलिए ये स्टेटमेंट गलत है. तो हमारे पास सिर्फ एक स्टेटमेंट बच जाता है. सो लाइन को देख के हमको याद आता है कि 2021 में एलिफेंट से ही ऐसा सवाल पूछा गया था. देन उसके बाद वाले ईयर में, लास्ट ईयर में स्क्विरल से एक ऐसा सवाल पूछा गया था जो कि काफी अनएक्सपेक्टेड टाइप का होता है. तो यहाँ पे भी कुछ एक ऐसा ही क्वेश्चन है लाइन से रिलेटेड, जो कि जनरली हम लाइन के पॉपुलेशन से रिलेटेड सवाल पढ़ते हैं, लाइन के हैबिटेट के बारे में पढ़ते हैं, बट ये काफी हद तक फॉलो कर जाते हैं. बट ये जाना बहुत जरूरी है हमारे लिए. लायंस डू नॉट हैव अ पर्टिकुलर ब्रीडिंग सीजन. यस दे डू नॉट हैव अ पर्टिकुलर ब्रीडिंग सीजन,
they can breed throughout the year. So throughout the year उनका breeding होता है, कोई particular season नहीं है. ये statement correct है. एक fact ये भी है कि जो lion का और एक lioness का जो gestation period होता है वो around 105 से 112 weeks का होता है. इस फैक्ट को कंसीडर करते हुए भी ये समझना बहुत जरूरी हो जाता है कि लायंस का जो है वो कोई पर्टिकुलर सीजन नहीं होता है ब्रीड करने का. तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है. सेकंड स्टेटमेंट है चीता के बारे में, जो कि एक दूसरा बिग कैट है, कि चीताज डू नॉट रोड. तो ये स्टेटमेंट भी सही है. चीता भी बहुत बार न्यूज में रहा है. जो इंट्रोडक्शन ऑफ चीता जो था एक प्रोजेक्ट हमारा, उसके वजह से भी चीता के बारे में जानना जरूरी है. तो चीताज दे डोंट रोड. इसके साथ साथ हमको ये भी जानना बहुत जरूरी बन जाता है कि कौन से ऐसे अदर एनिमल्स और अदर बिग कैट्स जो रोर नहीं करते हैं. तो उनमें एक नाम आता है क्लाउडेड लेपर्ड का भी, जो कि रोर नहीं करता है. सो ये रोर करना नहीं करना ये एक बहुत क्रूशियल एस्पेक्ट हो जाता है बिग कैट्स के बारे में. सो चीतास दे डोंट रोर. सो ये स्टेटमेंट भी सही है. अनलाइक मेल लायंस, मेल लेपर्ड्स डू नॉट प्रोक्लेम देयर टेरिटरी बाय सेंट मार्किंग. ये सेंट मार्किंग क्या है? ये ओडर जो कि एनिमल्स जो है वो देते हैं, स्प्रेड करते हैं एक पर्टिकुलर रीजन में, जिससे जो एनिमल्स है बाकी एनिमल्स वो अलर्ट हो जाते हैं. और ये एक तरीके का टेरिटरी ओनरशिप का तरीका है. दे क्लेम देयर टेरिटरी ओनरशिप थ्रू दिस सेंट मार्किंग. सो ये स्टेटमेंट भी सही है. Male leopards do not proclaim their territory by scent marking, like unlike the male lions. Male lions they do follow this process, but male leopards they do not follow this process for their territory ownership. So here all the three statements are correct. So the answer is